हेलो गाइस, देख रहे हैं इस वीडियो में। देखिए, इस पेशेंट को हम ना कह सकते हैं, लेकिन इसको कह सकते हैं मैम। ठीक, देखिए मैम को ट्रीटमेंट हुआ किया जा रहा है। देख रहे हैं शोल्डर में, देखिए कितना रिलैक्स ट्रीटमेंट करवा रही है। देख रहे हैं, देखिए या देखे ना कैसे कैसे लोग हैं भाई। देखो देखो, देख सकते हैं, देख रहे हैं आप। देखिए, लगता बैक पेन भी है इनका। देख रहे हैं ना, खड़ा देख, नजर से देख, देख रहे हैं ना। आई पापा, अगला वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर भाई, सब्सक्राइब जरूर कर, काहे कि फिर अगला वीडियो डालूँ तो तब